दोस्तों अभी आपको एक बेहतरीन इंजीनियरिंग का कमाल दिखाने जा रहा हूँ। आपने देखा होगा कभी कभी भारी भरकम ट्रक्स के ब्रेक्स फेल हो जाते हैं जो बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं, पर इस चीज को रोकने के लिए एक मजेदार सा ट्रिक अपनाया गया है। हर 10 से 20 किलोमीटर के डिस्टेंस पर रोड के ठीक बाजू पर एक रन अवे ट्रंक रैंप बनाया गया, जिसमें ये अनस्टॉपेबल ट्रक्स आकर ऑटोमेटिक ही रुक जाते हैं। दरअसल ये रैंप रेत से भरे रास्ते होते हैं जो ब्रेक फेल हो चुके इन ट्रक्स को रोक लेते हैं और फिर बाद में उन्हें क्रेन्स की मदद से अलग कर दिया जाता है। सच में ये इंजीनियरिंग काफी ज्यादा मजेदार है और इंडिया में भी ऐसे रैम्प्स बनना चाहिए, क्यों, है ना।